काली आम घर को आसते कुणिया सब बने कि मुँह देवा कथा किंतु सी आसु आसु कम लगी जाइए। हाँ चलो सान भणीटा तो मौसी बहु मु फास्ट टाइम देखा बहुत भल लगे आपको तो चिन्ह थे अंकिता दुईटा ड्रेस मगई गोटे भल है आउटे रिटर्न हम आंसी भी थिला आनीर तो बहुत मजा दीटा जाक दीदी घर सारा दौड़ू था सी पचे पचे कुनि कुनि पादे दौड़ थाए 2 केजी चिकेन करने मुझे सका आलू भाजिकी पियाज काटी रखी चिकेन टा अलग टाइप करी आग फ्राए करदेली आने आसु आसु लीना कहला कि दीदी मु हेल्प करी मुझे कहली आरे नाई रेस्ट कर खरारे आसिल कहले नाई मत बसवा भल लगनी मिसी मिसी करदे जल्दी हो सी भी गोटे कथा मत टे टाइम मिलगला आनी पछे पछे दौड़ा टाइम रे खाଇବା पीवा दबाकू सी लीना को फास्ट टाइम देखले भी काकी टाकी देथिला नुआ काकी तो पूरा खुशी चिकेन कषाटा किंतु बहुत टेस्टी होता पूरा देसी स्टाइल रो लीना कषा कषी करथिला सेति बोधे नहले मो हाथ में कौ भल बनूची मु भाविली आनी को सहित खुईदेवी किंतु से हैरान कला तेणु ताकू नहीं आसिक मुझे बापा सहित बस खुईदेली केते टाइम सरीगला जना पड़ानी 5टा होगला से बाहर जावाई पुणी केबे गोटे देखा कहीकि से बाहर आम बाटे घर को आसिलु।